Hello everyone, welcome to all of you. My name is Pooja Rawat and I'll be taking this series of sessions on the NABARD Grade A exam. Alright, so in these sessions we'll be discussing each and everything, right from why one should prepare for the NABARD Grade A exam, who can actually appear, alright, what are the things that kept in mind while you're preparing for this exam, what are the different stages of this examination process, right? And what are the perks or the benefits, what kind of job profile it has. So we'll discuss each and everything in these sessions. Alright, and ye sare sessions un sabhi students ke liye kafi helpful hone wale hain jo ki abhi bhi indecisive hain is cheez ko lekar ki exam mein appear hu ya na hu. Alright, trust me, after these sessions you'll be very clear, you'll be very thorough whether to appear in this examination or not. Alright, so let us start our session. So before we start, all those people who are here for the first time, do subscribe to our channel and press this bell icon so that you don't miss on the upcoming videos. You can also join our Telegram group wherein you can post your queries and you'll be updated with the upcoming videos. Alright. सो फर्स्ट थिंग, आप किसी एग्जाम को देने से पहले आप सभी के माइंड में क्या आता है, ठीक है, कि एग्जाम की तैयारी क्यों करें, वेदर यू आर प्रिपेयरिंग फॉर आरबीआई या सेबी के बारे में सोच रहे हैं या फिर यूपीएससी के बारे में सोच रहे हैं, तो ये क्वेश्चन हर एक के माइंड में आता है कि वाई वन शुड प्रिपेयर, राइट. सो नबार्ड ग्रेड एग्जाम की अगर हम बात करें, फर्स्ट थिंग फर्स्ट, नबार्ड इज एन एपेक्स इंस्टीट्यूशन, राइट. सो इसके अगर विजन करें, मोटो देखें अगर हम, सो दिस इज अ डेवलपमेंट बैंक, ठीक है, एंड इट वर्क्स फॉर फॉस्टरिंग रूरल प्रोस्पेरिटी. सो द एम इज फॉस्टरिंग रूरल प्रोस्पेरिटी. सो इट वर्क्स इन द फील्ड ऑफ एग्रीकल्चर स्पेसिफिकली एंड द रूरल डेवलपमेंट थ्रू प्रोवाइडिंग इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट. अगर मेन फंक्शन देखें तो क्या है, इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट प्रोवाइड कर रहे हैं, रीफाइनेंस कर रहे हैं डेवलपमेंट बैंक्स को. इट ऑल्सो एक्ट एज अ रेगुलेटर फॉर कोऑपरेटिव बैंक्स और रीजनल रूरल बैंक्स, राइट. सो अ गुड थिंग, राइट, एन एपेक्स इंस्टीट्यूशन वर्किंग इन ऑल दीज फील्ड्स, सो यू हैव अ ग्रेटर अपॉर्चुनिटी टू वर्क इन एट ग्रास रूट लेवल और एट द पॉलिसी मेकिंग और प्लानिंग लेवल, ठीक है. सेकेंड थिंग अगर हम देखें तो इट हैज़ अ गुड करियर ग्रोथ. सो नबार्ड ग्रेड ए अगर आप मैनेजरियल पोस्ट में देखें तो इट इज़ द लोअर मोस्ट पोजिशन, ठीक है, तो इट हैज़ अ गुड करियर प्रॉस्पेक्ट. देन इट प्रोवाइड्स हैंडसम सैलरी. सो इनिशियल सैलरी अगर देखें तो इट प्रोवाइड अ वेरी गुड सैलरी. देन इट ऑल्सो अकम्पनीड विद द सैलरी इज ऑल्सो अकम्पनीड विद मल्टीपल अलाउंसेस. सो विल बी डिस्कसिंग अबाउट दैट ऑल्सो. Then it provides posting mostly in the cities, mostly state capitals or metros mein. Then it also gives good opportunity for the personal development of an officer. ठीक है, personal growth की अगर हम बात करें तो this organization also helps in that case also, right? Then it has or it provides a good work-life balance. ठीक है, तो ज़्यादा exertion नहीं, ज़्यादा pressure नहीं है, तो there is a good work-life balance there. Then this NABARD organization gives subsidized loans to all its employees, so that's a good thing. So you'll be getting a subsidized loans for your house, for buying a car, for electronic items, right? So you have this facility also. Then this NABARD grade exam, it's a great alternative career to all those people who are preparing for other government exams like civil services, like UPSC or state civil services, in fact RBI as well. So there's a good overlapping of the syllabus, so this could be a great alternative career to all those students, right? So this is an apex institution and it's a regulatory body jiska agar फंक्शंस अगर देखें तो ओवरऑल रेगुलेशन करना है रीजनल रूरल बैंक्स का, कोऑपरेटिव बैंक्स का. देन इट डील्स विद द मैटर्स ऑफ पॉलिसी मेकिंग, इट्स प्लानिंग एंड इट्स एग्जीक्यूशन एट द लोकल लेवल, राइट, स्पेसिफिकली इन द फील्ड ऑफ एग्रीकल्चर क्रेडिट. सो इट प्रोवाइड इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट टू ऑल द ऑर्गेनाइजेशंस दैट आर वर्किंग इन एट द ग्रास रूट लेवल, ठीक है.
सो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को हेल्प करता है, कोऑपरेटिव बैंक्स को, रीजनल रूरल बैंक्स को, इन सभी को इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट प्रोवाइड किया जाता है थ्रू द नबार्ड ऑर्गेनाइजेशन, राइट। इट इज ऑल्सो एक्टिव इन डेवलपिंग एंड इम्प्लीमेंटिंग फाइनेंशियल इंक्लूजन। अगर आपने केसीसी के बारे में पढ़ा हो, किसान क्रेडिट कार्ड के बारे में सुना हो, सो इट्स और माइक्रो फाइनेंस प्रोवाइड करने की अगर हम बात करें, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को माइक्रो फाइनेंस प्रोवाइड करता है नाबार्ड ऑर्गेनाइजेशन। सो इट एक्चुअली डेवलपिंग एंड इम्प्लीमेंटिंग दिस फाइनेंशियल इंक्लूजन एट द वेरी ग्रास रूट लेवल, एट द विलेज लेवल, ठीक है। सैलरी अगर हम बात करें तो इनिशियल सैलरी ग्रेड ए ऑफिसर की अप्रॉक्सीमेटली कम्स अराउंड 70,000 पर मंथ। तो किस तरीके से इसका ब्रेकअप होगा, दैट वी विल डिस्कस इन अनदर सेशन, ठीक है। एक सेपरेट सेशन लेंगे जिसमें कि हम सैलरी एंड अलाउंसेस के बारे में डिस्कस करेंगे। अभी आप इतना समझ लीजिए कि जो मंथली ग्रॉस सैलरी होगी दैट वुड बी अराउंड 70,000 पर मंथ। देन इट ऑल्सो कम्स विद डिफरेंट पर्क्स, फॉर एग्जाम्पल इट हैज अ डियरनेंस अलाउंस, देन इट ऑल्सो प्रोवाइड द LCA दैट इज योर लोकल कंपनसेटरी अलाउंस। ये कि आपकी सिटी टू सिटी वेरी करता है, तो डिपेंड ऑन द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऑफ दैट सिटी, सो LCA इज प्रोवाइडेड। देन हाउस रेंट अलाउंस इज ऑल्सो गिवन इन द सैलरी, एंड देन वी हैव द ग्रेड अलाउंसेस। अदर अलाउंसेस की बात करें तो यू हैव दीज LTC दैट इज योर लीव ट्रेवल कंसेशन, सो यू गेट अराउंड 1 lakh rupees एवरी 2 years फॉर द ट्रैवल पर्पज, right? Then you also get reimbursement for your telephone charges, vehicle maintenance, internet charges, newspaper charges, and also for your home furnishing. So for buying furniture or for buying any electronic items, you get these allowances. Now अगर career growth की बात करें तो as I've already mentioned, assistant manager की post पे grade A officer जो है वो appoint होता है, and there is a great good hierarchy of these positions, so you get promotion. And अगर हम topmost बात करें तो this is a director, right? So you can easily reach up to chief general manager CGM, which is a very highly prestigious job, right? So grade A officer को normally 4 years में based on your career growth or based on your performance, you can be promoted after 4 year to the manager post, ठीक है, ग्रेड बी में, एंड देन द असिस्टेंट जनरल मैनेजर, डेप्यूटी जनरल मैनेजर, जनरल मैनेजमेंट, चीफ जनरल मैनेजमेंट मैनेजर, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, एंड देन द डायरेक्टर। सो देर इज अ ग्रेट हायरार्की, यू हैव अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटी टू रीच दैट लेवल। सो इट टोटली डिपेंड्स ऑन योर परफॉर्मेंस, वट काइंड ऑफ ग्रेड दैट यू गेट, एंड दे ऑल्सो हैव दीज इंटरनल एग्जामिनेशन। सो बेस्ड ऑन ऑल दीज थिंग्स, there is a good prospect for the great career growth. Now posting की अगर बात करें तो नबार्ड का हेडक्वार्टर मुंबई में है, और इनके बाकी जितने भी वर्किंग ऑफिसर्स ऑफिसेस हैं ये मोस्टली स्टेट कैपिटल्स में हैं। तो आपकी पोस्टिंग भी ऑब्वियसली इन ऑफिसेस में ही होगी, तो एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क ही रहता है ग्रेड ए ऑफिसर्स का, तो मोस्टली आपकी जो पोस्टिंग होती है वो स्टेट कैपिटल्स में होती है, स्टेट और मेट्रोज में होती है। All right, so this is also a benefit, or I would say a perk that you get into NABARD Grade A services. Okay, so ये जरूरी नहीं है कि ये agriculture field में काम कर रहे हैं या rural prosperity के लिए काम कर रहे हैं तो आपको rural areas में ही रहना पड़ेगा, ठीक है। जो offices हैं वो mainly state capitals में ही है, so that is a plus point. Then personal growth की अगर हम बात करें तो professionally हम देखें तो हमने देखा, ठीक है, career growth के लिए इज अ ग्रेट हायरार्की, राइट। बट पर्सनल ग्रोथ की अगर हम बात करें, यू कैन टेक लीव फॉर द हायर स्टडीज, इफ वन वॉन्ट टू परस्यू फॉर द हायर स्टडीज दे कैन गेट स्टडी लीव्स, राइट। सो दिस इज अ ग्रेट थिंग दैट वन वुड गेट आफ्टर सेलेक्टिंग इन दिस सर्विस, राइट। देन देर इज ऑल्सो प्रोविजन ऑफ लीव्स इफ वन इज पार्टिसिपेटिंग इन एनी नेशनल एंड इंटरनेशनल स्पोर्ट, ठीक है। सो दे प्रोवाइड अ बंच ऑफ लीव्स फॉर दैट ऑल्सो। तो आप किसी भी गेम में अगर आप एक्टिव हैं और आप नेशनल खेल रहे हैं या इंटरनेशनल खेल रहे हैं तो आपको उस पर्पज के लिए भी लीव दी जाती है। देन द अनदर थिंग इज यू गेट सब्सिडाइज्ड लोन। सो जो भी एम्प्लॉयज होंगे नबार्ड के उन सभी को काफ़ी लो रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन दिया जाता है, ठीक है, फॉर हाउसिंग, कार के लिए, एजुकेशन ऑफ चिल्ड्रन। अगर आप
अगर आप फ्यूचर की बात देखें, ठीक है, फ्यूचर में देखें, आपके बच्चे जो हैं वो अगर फॉरेन में पढ़ना चाहते हैं तो यू कैन गेट लोन, एजुकेशन लोन एट अ वेरी मिनिमल रेट ऑफ इंटरेस्ट. देन यू कैन ऑल्सो अवेल दिस लोन फैसिलिटी फॉर द कंज्यूमर आर्टिकल्स, फॉर द पर्सनल कंप्यूटर्स एटसेट्रा. सो फॉर बाइंग स्टफ ऑल्सो, फॉर बाइंग हाउस, कार एंड ऑल्सो फॉर द एजुकेशन ऑफ योर चिल्ड्रन. सो दैट इज अ ग्रेट थिंग. So there is a great work-life balance that you get into this NABARD organization. So work pressure is comparatively very low as you compared it with the another public sector banks. So baki public sector banks se agar aap compare karein to work pressure jo hai wo kafi kam hai kyunki ek niche bank hai, theek hai, ek particular field mein hi kaam kar raha hai, agriculture field mein ya rural prosperity mein hi kaam kar raha hai, rural development ke kshetra mein kaam kar raha hai, to jo work pressure hai wo kafi divided hai. राइट. एंड वर्क प्रेशर इस पर भी डिपेंड करता है कि आपकी ब्रांच कहाँ लोकेटेड है, राइट, एंड द मैग्नीट्यूड ऑफ वर्क और ऑपरेशन दैट ब्रांच इज हैंडलिंग. ठीक है, तो वर्क प्रेशर आपका वेरी करेगा ब्रांच टू ब्रांच. देन इट इज ऑल्सो ओनली 5 days वर्किंग. सो मंडे टू फ्राइडे आपका वर्किंग रहेगा, सैटरडे एंड संडे विल बी हॉलीडे. तो सैटरडे संडे यू कैन स्पेंड योर टाइम एज पर योर विश. ठीक है, अगर आप बाकी किसी एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं, फ्यूचर अपने ऑल्टरनेट करियर के बारे में भी अगर आप सोच रहे हैं यहाँ जाने के बाद भी, फॉर एग्जांपल अगर यूपीएससी स्टूडेंट, कोई यूपीएससी एस्पिरेंट है, वो नबार्ड ग्रेडे में जाते हैं, तो उसके पास भी अच्छा खासा टाइम है, वीकेंड्स हैं, ही और शी कैन प्रिपेयर फॉर दैट एग्जाम. ऑलराइट, एंड अदरवाइज यू कैन ऑल्सो स्पेंड दैट टाइम इन डेवलपिंग अ हॉबी और एनीथिंग दैट यू वॉन्ट फॉर, राइट. So it's a great alternative career, as I've already mentioned. So there's a great or majority of the syllabus overlaps with the other exam. For example, UPSC ki agar hum baat kare to NABARD grade A mein aapke agar exam ki baat kare, syllabus ki baat kare, to usme ESI ka aapka jo paper hota hai, economic and social issues, ye pura ka pura overlap karta hai UPSC ke syllabus ke saath, right? To usme bhi aap social issues padhte hain, economy padhte hain, राइट, करंट अफेयर्स पढ़ते हैं. देन जीएस के अलावा आप क्वांट, रीजनिंग, ये सब भी प्रिपेयर करते हैं. क्यों, किसी भी एग्जाम की बात करें हम, चाहे वो यूपीएससी की हो, स्टेट सर्विसेज की हो, आरबीआई में हो, ये सारी चीज़ें कॉमन है. क्वांट, रीजनिंग, जनरल अवेयरनेस, इकोनॉमिक एंड सोशल इश्यूज, करंट अफेयर्स, राइट. सो देयर इज अ ग्रेट ओवरलैपिंग ऑफ ऑल दिस थिंग्स. सो दिस कुड बी अ ऑल्टरनेटिव करियर टू ऑल दोज स्टूडेंट्स हु आर प्रिपेयरिंग फॉर दीज एग्जाम्स एज वेल. Right? So this was all about today's session. I hope you like it. And in case you have any queries, do post it down, right? I'll try to take as many questions as possible. But I hope, I'm just trying to give a brief overview, like why one should prepare for this examination. So there's a great benefit, right? So I've discussed all these things. And in the further sessions, I'll be taking these points one by one and I'll be discussing that in detail. Alright, so this was all about today's session. I hope you like it. I'll see you in the next session. Till then, goodbye.